अरे बप्पा कहा तू इतना खासा था एकदम से धाए धाए आए हुए उड़ा था। अरे सारे तो जानते थे हमारा तबियत खराब है तो खांसी ना आई रे। और एक काम कर, हमरे बहुत तेज झाड़ा लाग है, तनी ले चल हमें झाड़ा फिराला तो। अच्छा आओ चलो चलो चलो। अरे वह कहाँ चला गए हो यार, उतरो। ये वह कहाँ चला गए हो यार, निकलो। तू तो धाए धाए उड़ाता हो। चलो चलो झाड़ा फिरा के लेके आई। चलो चलो जल्दी तुम्हें कराई ली, ओकरे बाद हमें कामे जाए खाए। अरे ये तू कहाँ गिर जा रही, हम तो सीधा सीधा चला करो। बड़ी खांसी आओ। चलो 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 चलो। अरे बहुत धाए धाए उड़ा था यहाँ। हाँ, बड़ा कष्ट लाग है। चलो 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 बस यही, हाँ हाँ उतर चलो। बैठा दे। अरे अब तो ना खास होने कहूँ उड़ी जाबो। छोड़ दे छोड़ दे। हाँ बैठो ही। ये यार ये तो वह पहुंच गए, पता नहीं कैसा है। अरे अब कैसे जाइए आना है। रुका रहे वहीं खासे हो ना, एको बार ना आप खासे हो। अरे अभी होश उड़ गए। ओहो वह कब गया हो। अरे अब कहाँ गए बाबू। अरे वह यार, अरे रुको रुको। अरे मर ना जाए बाबा। आगे आगे बाहर चलो बाहर चलो बाहर चलो।